क्या आप जानते हो कि हवाई जहाज का जेट इंजन कैसे काम करता है? चलो जानते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो गूगल प्ले स्टोर से मिस्टर क्विजी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। अब जेट इंजन के बारे में बताते हैं। आज के समय में ज्यादातर पैसेंजर और मिलिट्री एयरक्राफ्ट गैस टरबाइन इंजन द्वारा चलते हैं, जिन्हें जेट इंजन भी कहा जाता है। जेट इंजन न्यूटन्स लॉ मोशन के अनुसार काम करते हैं। जेट इंजन का मुख्य काम आने वाली हवा को पीछे की दिशा में नेट एक्सप्रेशन पैदा करना है, जिससे जेट इंजन पर आगे की ओर रिएक्शन फोर्स लग सके। सभी टरबाइन इंजन लगभग एक ही तरह से काम करते हैं। जेट इंजन में कई घूमने वाले पार्ट्स होते हैं। हाई प्रेशर टरबाइन के घूमने के कारण हाई प्रेशर कंप्रेसर घूमता है, क्योंकि दोनों एक ही सॉफ्ट पर फिक्स होते हैं।